फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आज आपको बताऊंगी हल्दी किस प्रकार से हमारे खांसी जुकाम के लिए उपयुक्त होती है। वात, पित्त तथा कफ तीनों प्रकारों के विकारों को ठीक करने की शक्ति हल्दी में होती है। गर्म दूध में हल्दी डालकर पिलाने से रोगी को खांसी से आराम मिलता है। हल्दी की छोटी सी गांठ को यदि सेक कर रात को सोते समय मुंह में रखा जाए तो भी जुकाम खांसी में लाभ मिलता है। 2 ग्राम हल्दी के चूर्ण में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर मुंह में डालकर ऊपर से गर्म पानी पीने से खांसी का प्रकोप नष्ट हो जाता है। रात को गर्म दूध में हल्दी डालकर पीने से दबी आवाज खुल जाती है और गला भी हल्का हो जाता है। इसी दूध में 1 चम्मच घी मिला देने पर खांसी जुकाम पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। बड़े हुए टॉन्सिल पर भी हल्दी लगाने से लाभ मिलता है। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर करना ना भूलें। फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आज आपको बताऊंगी हल्दी किस प्रकार